HMPV वायरस जो भी रिसेंटली चाइना में स्प्रेड हुआ है और 15 साल से नीचे के बच्चों को हॉस्पिटलाइज भी करना पड़ा। तो यही केस हमारे इंडिया में देखे गए हैं, लेकिन ये इतना डेंजर नहीं है जितना आप सोच रहे हैं और जितना न्यूज वाले फैला रहे हैं। ये कॉमन कोल्ड इन्फ्लुएंजा वायरस है जो हर एक ठंडी की मौसम में ड्राई एयर की वजह से स्प्रेड होता है और इसमें लक्षणों में गले में सुलझन आना, नाक में से पानी बहना, सूखी खांसी आनी, बुखार रहना, सीवियर वीकनेस रहना, ऐसे लक्षण कॉमन रहते हैं और ये 6 दिन में ठीक हो जाता है। अगर आपको भी ऐसी दिक्कत है तो आप गर्म पानी पीजिए, गर्म पानी में हल्दी और नमक डाल के गार्गल कीजिए, मल्टीविटामिन टेबलेट या सिरप लीजिए जिससे वीकनेस कम हो, और बहुत फीवर है तो पैरासीटामोल ले सकते हैं और ग्रीन वेजिटेबल सूप भी पी सकते हैं जिससे गले में सुलझन कम होगी और खांसी कम आएगी।